जमाने को गुजरे जमाना हुआ, मेरा समय तो वहीं पे ठहरा हुआ। बताऊं तुम्हें क्या मेरे साथ क्या क्या हुआ। खामोशियाँ आवाज है, तुम सुनने तो कभी छू कर तुम्हें मिल जाएगी, अगर इनको बुलाओ कभी। बेकरार है बात करने को, कहने दो इनको जरा। तेरी मेरी खामोशियाँ। थैंक यू सो मच, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया।